अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप लोग। तो आज सुबह जैसे ही मैं उठा तो मैं देखता हूँ हमारे शहर में हो रही थी बारिश। तो मैं फ़ौरन से मिनी ज़ू की तरफ आ जाता हूँ अपने परिंदों को देखने के लिए। तो यहाँ पहले से एक बंदा परिंदों के ऊपर कपड़ा डाल रहा होता है ताकि वो गीले ना हो सके। तो यहाँ अचानक से बारिश के साथ साथ बर्फ भी गिरने लग जाती है। तो मुइज़ वहाँ से अपना सर बचा के भाग जाते हैं। तो आज फर्स्ट टाइम मिनी ज़ू के अंदर बर्फबारी हुई है। तो यहाँ पे मुइज़ बर्फ के ओले उठा के हाथ में दिखाने लग जाता है कि आज फर्स्ट टाइम मिनी ज़ू के अंदर बर्फबारी हुई है, ये है वो बर्फ। तो यहाँ पे छोटा सा एक्सीडेंट भी हो जाते हैं, हमारा गिराज जो है वो फट जाता है ऊपर से और मिनी ज़ू भी बारिश के पानी से फुल हो जाता है। इससे भी तेज एक दफ़ा बारिश हुई थी जिसकी ये क्लिप है, जिसमें हम लोगों ने कश्ती बना के भी चलाई थी। तो यहाँ पे मैं कबूतरों की सूरत हाल देखने लग जाता हूँ। यहाँ देखता हूँ तो इनके केज में भी पानी आया होता है। तो ये वो पुरानी क्लिप होते हैं जो पिछली बारिश में मैंने रिकॉर्ड किए होते हैं। इसमें जो है हम अपने घर में कश्ती बना के अपने मिनी ज़ू के अंदर चला रहे होते हैं, इतना बारिश का पानी होता है। क्या कौन कौन चाहते हैं इस वीडियो को अपलोड किया जाए, कमेंट बॉक्स में लाके बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।